हेलो एवरीबॉडी, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है जेकब और आप देख रहे हो जेग्रेस कार। दोस्तों, मेरे पिछले वीडियो में मैंने आपको मोटरजॉय के कंपनी के एक स्मार्ट एंड्रॉयड इंफोटेनमेंट सिस्टम के बारे में दिखाया था। उसका अनबॉक्सिंग और रिव्यू भी मैंने दिखाया था, जिसके साथ आपको आता है इनबिल्ट एप्पल कारप्ले। जी हाँ, इनबिल्ट आपको एप्पल कारप्ले मिलता है इस प्लेयर में। अगर अभी तक आपने ये वीडियो नहीं देखा है तो मैं यहाँ पे आई बटन में डाल दूंगा और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी आपको डाल दूंगा। तो आज की वीडियो में हम मोटरजॉय कंपनी के कुछ और प्रोडक्ट्स को देखते हैं, अनबॉक्सिंग करते हैं और इसका क्विक रिव्यू भी कर लेते हैं। मोटरजॉय, जैसे मैंने आपको कहा था कि बहुत सालों से इंडिया में कंपनी है और बहुत ढेर सारे प्रोडक्ट्स बनाते हैं, स्पेशली कार्स के लिए। तो कार मेंटेनेंस के लिए थोड़े कुछ प्रोडक्ट्स आज जैसे आप मेरे सामने देख सकते हो, थोड़े प्रोडक्ट्स मोटरजॉय ने भेजे हुए हैं, तो इनका क्विकली अनबॉक्सिंग करते हैं और वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहिएगा, क्योंकि वीडियो के अंत में आपको दिखाने वाला हूँ कि आप ये प्रोडक्ट्स कैसे जीत सकते हो। माने इस प्रोडक्ट्स का गिव अवे होने वाला है और आपको एक चांस भी मिलता है कि आप ये प्रोडक्ट्स जीत सकते हैं। तो वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले खोलते हैं अपने प्रोडक्ट को। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का पहला प्रोडक्ट अनबॉक्स कर लेते हैं। जैसे आप देख सकते हो आपके सामने, ये मोटरजॉय कंपनी का एक डिजिटल एयर इन्फ्लेटर कम वैक्यूम क्लीनर है, राइट। सो ये 120 वॉट्स मोटर के साथ आता है और इसका एमआरपी जो यहाँ पे लिखा हुआ है 4,490 रुपये, ऑलमोस्ट क्लोज टू 4,500 रुपीज़। लेकिन इसका कस्टमर प्राइस और एमआरपी प्राइस जो भी सेल प्राइस होगा तो उससे तो ऑब्वियसली कम ही होगा। तो चलिए बॉक्स के अंदर देखते हैं क्या क्या मिल सकता है। तो बॉक्स के अंदर पहले आप देख सकते हो कि डिफरेंट नोजल्स मिल जाते हैं। ये आपका प्लास्टिक नोजल हो गया, सक्शन नोजल्स 2 मिल जाते हैं। इन्हें यहाँ पे मैं साइड में रख देता हूँ। और फ्रेंड्स, इसी बात पे अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिए। आपको मिल जाता है यूज इंस्ट्रक्शन मैन्युअल डिफरेंट पार्ट्स के साथ और मोटरजॉय का एक वारंटी कार्ड मिलता है। दोस्तों, अगर आप जानते नहीं कि मोटरजॉय एक ऐसा कंपनी है जो प्रोडक्ट्स बनाता है और इसका आफ्टर सर्विस भी बहुत बढ़िया है, तो ऑलमोस्ट हर एक मेट्रोपॉलिटन सिटी में आप ले लीजिए, इंदौर, चंडीगढ़, हैदराबाद, दिल्ली, बैंगलोर, पुणे, मुंबई, हर एक मेजर सिटी में आपको इनका जो है सर्विस सेंटर मिल जाता है। सो विदाउट एनी हेडेक यू कैन बाय एनी प्रोडक्ट। अगर फ्यूचर में अगर इसका कुछ प्रॉब्लम हो जाता है, अगर आपको कुछ सर्विस भी कराना है प्रोडक्ट का, तो वो आसानी से हो जाता है। तो प्रोडक्ट पे तो 12 महीने की वारंटी मिल जाता है। नेक्स्ट, ये वाला निकल गया अपना वैक्यूम क्लीनर। इसके साथ मिलते हैं दूसरे कुछ नोजल्स। हम इस बॉक्स को बगल में लगा देते हैं सो दैट वी कैन कॉन्सेंट्रेट ऑन द प्रोडक्ट। चलिए, ये अनबॉक्सिंग हो गया इसका। वाह, बहुत स्लीक वाला डिज़ाइन है, जैसे आप देख सकते हो। इट्स अ प्रॉपर हैंडी वैक्यूम क्लीनर जो 12 वोल्ट सॉकेट में भी फिट हो जाता है। क्वालिटी इसका ठीक ठाक है, मैं ये नहीं कहूँगा कि इट इज़ आउटस्टैंडिंग, बट डेफिनेटली ठीक है। ये आपको पीछे डायल्स मिल जाते हैं मोड सेट करने, टायर का टेम्परेचर शायद जो आप सेट कर सकते हो। यहाँ पे छोटा मिनी एलईडी का डिस्प्ले दिख जाता है आपको। पीछे आपको थोड़े एयर वेंट्स है। यहाँ पे सामने आपको वैक्यूम क्लीनर का जो वैक्यूम सक्शन पोर्शन में मिल जाता है। सामने आपको एक शायद यहाँ पे आपको फ्लैश लाइट भी मिल जाता है एलईडी के साथ। सो एक बढ़िया वाली बात है। यहाँ पे जो आप स्विच देख सकते हो तो 3 वे स्विच है। सेंटर में ये ऑफ रहेगा। अगर आप नीचे करते हो तो ये एयर फिल्टर का काम करेगा। जैसे मैंने आपको बताया था, ये वैक्यूम क्लीनर भी है और आपके टायर में हवा भी भर देता है। तो अगर आप नीचे करोगे तो एयर फिल्टर मोड में चले जाएगा। वीसी जब आप पुश करोगे तो ये वैक्यूम करके काम करेगा। इसके अंदर खोल के मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसका जो फिल्टर मिल जाता है, तो ऐसा ये वॉशेबल एंड रीयूजेबल फिल्टर है। सो आपको मार्केट में जाके दूसरे फिल्टर्स खरीदने की ज़रूरत भी नहीं होती। बस जब आपने साफ़ कर लिया, निकाल लिया, पानी के अंदर धो लिया, वापस से लगा दिया एंड यू कैन रेडी टू यूज इट अनदर टाइम। तो इट डेफिनेटली फील्स वेरी वेल बिल्ट। आई वुडंट से इट्स आउटस्टैंडिंग, बट हाँ, खराब तो बिल्कुल भी नहीं प्रोडक्ट। और नीचे ये आपको मिल जाता है टायर इन्फ्लेटर के लिए प्रॉपरली नायलॉन ब्रेडेड के साथ। आपको आप देख सकते हो यहाँ पे लॉकेबल क्लिप भी मिलता है। सो दिस इज़ वेरी गुड क्योंकि अगर बहुत सारे आप जो इन्फ्लेटर्स देखते हो, ये स्क्रू ऑन टाइप भी मिल जाता है, कभी कभी क्लिप टाइप भी मिल जाता है। लेकिन मुझे तो लगता है कि क्लिप वाला थोड़ा और कन्वीनियंट होता है। आप जस्ट नोजल पे लगा दो और क्लिप प्रेस कर दियो एंड ये वहाँ पे लग जाएगा। सो दिस इज़ गुड। दिस प्रोडक्ट डेफिनेटली इज़ नाइस। चलिए दूसरे कुछ और प्रोडक्ट्स हमारे पास हैं, उनका भी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। तो नेक्स्ट ये वाले आगे ये मेड इन इंडिया कैंपेन की तरफ से इनके छोटे मिनी ट्रैश कैंस है। सो इंडिया में आप तो जानते हो कि रोड पे आपने कितना ट्रैश देखने को मिलता है। सो आई थिंक दिस इज अ वेरी गुड एडिशन एज वेल। ये इनका प्राइस भी ज़्यादा कुछ है नहीं, इट्स क्लोज टू आई थिंक 200 और 300 के अंदर ही आपको मिल जाता है। प्लास्टिक का प्रोडक्ट है ये। इसका भी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं जल्दी से।
आपको अंदर से एक बेसिक ट्रैश कैन मिलने वाला है, श्योर अबाउट दैट। ये आप देख सकते हैं कि दूसरे कार के मैन्युफैक्चरर्स आपको कार खरीदने के टाइम में एक्सेसरीज या गिफ्ट के तरह ही देखते हैं, बट एक्चुअली इज अ वेरी हैंडी प्रोडक्ट बिकॉज सी people usually tend to throw their trash outside the window when driving, right? So I think this is a good addition as well. अच्छा निफ्टी आपको लिड मिलता है, जब फुल हो जाता है इसको ओपन किया, घर में कचरा फेंक दिया, वापस बंद करके कार में। So this is another air inflator that you can see. So ये वाला भी एक अच्छा डिजिटल एयर इन्फ्लेटर है। इसके अंदर भी टॉर्च आपको मिल जाता है बिकॉज अगर नाइट टाइम में अगर आप ये रास्ते में आपको टायर फिल करना है, अगर अंधेरा होता है तो यू कैन डेफिनेटली यूज इट एज अ टॉर्च लाइट एज वेल। यहाँ पे इसका एमआरपी हमें देखने को मिल रहा है 3690 रुपये, सो 3690 रुपीज़। सो डेफिनेटली जब सेल पे जाएगा इसका कस्टमर प्राइस एमआरपी से तकरीबन कम ही होगा, तो उसका तो टेंशन भी नहीं है। यहाँ पे चलिए देखते हैं कि ये सिर्फ फिर से 12 वोल्ट्स का सॉकेट पे चलेगा, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कितना कॉम्पैक्ट साइज है। अगर बॉक्स ही इतना कॉम्पैक्ट है सो डेफिनेटली ये और कम ही होगा। तो इसको भी अनबॉक्स करके देख लेते हैं। एंड मोटरजॉय का मुझे एक बात अच्छा लगा कि पैकिंग भी ये बहुत बढ़िया तरह से करते हैं, दैट मीन्स ज़्यादा बॉक्स वेस्ट भी नहीं करते हैं, और एग्जैक्ट साइज की जो बॉक्स बनाते हैं, दैट्स वेरी वेरी गुड फॉर द एनवायरनमेंट एज वेल। यहाँ पे आपको निकल गया तो बॉक्स में कुछ और है नहीं, एज यूजुअल 1 साल की वारंटी मोटरजॉय पे। नेक्स्ट आपको मिल जाती है डिजिटल एयर इन्फ्लेटर की यूज़र गाइड जो है। यहाँ पे आपको डिफरेंट फंक्शंस मिलने को देखने को मिल जाती है। ये 0 से 100 PSI तक टायर में हवा भर सकती है। इसको आपको मिल जाता है 3 फंक्शन LED लाइट्स की। तो चलिए देखते हैं प्रोडक्ट को। इनफैक्ट मुझे वैक्यूम क्लीनर से ज़्यादा ये वाला अच्छा लग रहा है बिकॉज इट्स सच अ स्मॉल कॉम्पैक्ट साइज, राइट। आपको डिक्की में डाल सकते हो, आपके बैकपैक में डाल सकते हो, चेयर के नीचे भी आप इसको स्लाइड कर सकते हो। यहाँ पे इसका टॉर्च लाइट को इनफैक्ट कुछ ज़्यादा ही बड़ा देखने को मिलता है, राइट। सामने आपको मिल जाता है मोटरजॉय का ब्रांडिंग, यहाँ पे LED और PSI सिलेक्टर मिल जाता है, यहाँ पे पावर बटन मिल जाता है, स्विच टाइप बटन है, फील्स वेरी स्टडी, वेरी नाइस क्लिक, और यहाँ पे आपको लाइट का ऑप्शन मिल जाता है। सो इनफैक्ट इसमें 3 मोड होते हैं। आपको पहले जब बटन जब ऑन करते हो तो डेफिनेटली इसका टॉर्च लाइट जो है ऑफ ही होगा। फर्स्ट टाइम आप जब दबाते हो तो ये फुल टाइम लाइट जलाएगा, दूसरी बार आप जलाता है तो दबाते हो तो फ्लैश करेगा, राइट। तीसरी बार आप जलाते हो इंटरनेशनल SOS सिग्नल में आपको ये ब्लिंक करेगा, मतलब 3 बार फास्ट ब्लिंक करेगा और 3 बार स्लो ब्लिंक करेगा। दिस इज एन इंटरनेशनल स्टैंडर्ड फॉर यूजुअली सेलर्स यूज करते हैं फिर केस दे आर लॉस्ट इन स्टैंडर्ड, राइट। तो ये डेफिनेटली काम आएगा। पीछे आपको देखने को मिलता है कि दूसरे व्हीकल्स के हिसाब से नोजल सेलेक्टर, यहाँ पे आपको मिल जाता है 12 वोल्ट का सॉकेट भी, वायर को भी बाहर निकाल देते हैं। एंड इनफैक्ट काफ़ी लंबा वायर है, मैंने वो वैक्यूम क्लीनर भी देखा था, इट्स प्रीटी बिग इनफैक्ट। चलिए लेट्स wrestle with this for some time, right? So this is pretty long wire, I think तकरीबन 3 या 4 मीटर तो आराम से निकल ही जाएगा उसमें से। नेक्स्ट आपको मिल जाता है यहाँ पे फिर से नायलॉन ब्रेडेड केबल टायर इन्फ्लेटर के लिए। हाँ, यहाँ पे आपको मिल जाता है स्क्रू ऑन टाइप। सो आई टू प्रीफर द क्लास टाइप, बट आपको स्क्रू टाइप भी मिल जाता है। टायर पे लगा दिया, ये स्क्रू ऑन कर दिया और कहीं भी जाने वाला नहीं है। इनफैक्ट दिस फील्स मच मोर स्टडी, आई डेफिनेटली डू लाइक दिस प्रोडक्ट। लाइक आई टोल्ड यू ऑल दीज प्रोडक्ट्स आर सेंट टू मी बाय मोटरजॉय। अभी बात करते हैं इसकी एमआरपी, मैंने आपको दिखा दिया। अगर आपको परचेस करना है तो परचेस लिंक्स मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। डेफिनेटली परचेस करने से पहले आई वुड सजेस्ट यू टू रीच आउट टू द कंपनी एंड आस्क फॉर अ स्पेशल ऑफर, और करंट प्राइस जो है आप वैसे खरीद सकते हो, बिकॉज मुझे नहीं लगता कि एमआरपी जो बॉक्स पे प्रिंटेड है वही डेफिनेटली उसी प्राइस पे बेचेंगे, राइट। तो ये थे आज के 3 प्रोडक्ट्स मोटरजॉय के बारे में। तो चलिए अभी बात करते हैं इसका गिव अवे के बारे में। तो दोस्तों चलिए अभी बात करते हैं कि आपको ये प्रोडक्ट गिव अवे में कैसे जीत सकते हो। आपको बस 3 सिंपल स्टेप करने और बहुत सिंपल से स्टेप है। नंबर 1, आपको सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। जेक टस्कार के चैनल को सब्सक्राइब करिए। सेकंड जो है, मैं इंस्टाग्राम में आपको 2 लिंक्स देता हूँ डिस्क्रिप्शन में, इंस्टाग्राम के लिंक्स। पहला वाला है जो मेरा है जेक टस्कार का इंस्टाग्राम चैनल हैंडल को फॉलो करिए। दूसरा जो है मोटरजॉय के चैनल को आपको फॉलो करना है, चैनल नहीं इनका इंस्टाग्राम पेज है, इनको भी फॉलो करना है और बस आपका एंट्री हो गया। जेक टस्कार के चैनल को सब्सक्राइब करना है, इंस्टाग्राम में जेक कार और मोटरजॉय के इंस्टाग्राम पेजेस को आपको फॉलो करना है। बस 5 दिन के अंदर जब ये वीडियो लाइव जाएगा, फॉलोइंग वीकेंड तक मैं ये चैनल ओपन करूंगा। मैं यहाँ पे डेट भी और डेडलाइन भी लगा देता हूँ कि आपको पता चले कि ये गिव अवे कब क्लोज करने वाला है। और जब मैं विनर रैंडमली पिक करने वाला हूँ, जब विनर मिल जाएगा
मैं आपको ये वीडियो के डिस्क्रिप्शन में विनर का नाम डाल दूंगा, और मोर इम्पोर्टेंटली इंस्टाग्राम में मैं वहाँ पे आपको ये नाम अनाउंस करूँगा। सो डेफिनेटली इंस्टाग्राम पे मुझे और मोटोजॉय को फॉलो करना मत भूलिए। तो फ्रेंड्स, ये था आज का वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया और प्रोडक्ट्स भी आपको इंटरेस्टिंग लगे। अगर मेरा कंटेंट आपको अच्छा लगता है, इफ इन केस यू डू वांट लाइक दिस काइंड ऑफ वीडियोस एंड इफ इन केस यू डू वांट टू सपोर्ट मी, आप तुरंत चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक भी करिए। अगर आपको लगता है कि किसी और को ये चैनल या वीडियो इंटरेस्टिंग लग सकता है, उनके साथ शेयर भी करिएगा। अगले वीडियो तक, मेरा नाम है जेकब, आप देख रहे हो जेकब कार। हैव अ नाइस डे।